हे भगवान, इस नंदी महाराज को किसने काट दिया। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरे इस नए डेयरी फार्म का 12वां दिन। आज सुबह सुबह उठकर देखता हूँ तो हमारे पास वाले खेत में ही किसी आदमी ने धारदारी तलवार से इसकी पेट काट दी थी। यहाँ तक तो उसका पूरा पेट ही बाहर आ गया था। फिर क्या, मैंने डॉक्टर को बुलाकर उसका सक्सेसफुल ऑपरेशन करवाया। लेकिन कुछ ही देर बाद पता चलती है कि वो नंदी महाराज हमें इस दुनिया से छोड़कर चली गई। ऐसे कई नंदी महाराज है जिसकी दर्दनाक मौत हो रही है डेली, कोई रोड एक्सीडेंट में तो कोई आदमी के मारने से। तो ऐसे नंदी महाराज की मदद करने के लिए अगर आपका सपोर्ट बना रहा तो 365 दिन के चैलेंज को पूरा करने के बाद मैं 200 गायों की एक हाईटेक डेयरी फार्म बनवाऊंगा और उसके साथ ही गौ सेवा भी करूंगा।